तीन फोल्ड के फोन एक साथ रिपेयरिंग के लिए आया है। तीनों फोन एक कस्टमर का तो नहीं हो सकता है। ये सारा फोन एक कर्नाटक के डीलर का है। 3 मंथ से रेगुलर फोल्ड फ्लिप के सारे काम मेरे यहाँ से ही कराते हैं। उनका मानना है कि अपने तरफ से बेस्ट सर्विस और क्वालिटी से काम करना चाहिए। इससे कस्टमर से बॉन्डिंग बनी रहती है। दोनों फोल्ड 3 में इंचेस का प्रॉब्लम है। दोनों का फ्रंट डिस्प्ले डैमेज है, लेकिन मैं दोनों का फ्लैग्स भी चेंज कर दूंगा उसी प्राइस में, ताकि कुछ मंथ बाद उनको फ्लैग्स का इशू ना फेस करना पड़े। ये फोल्ड 5 है, इसका फ्रंट और मिडल डिस्प्ले दोनों बंद है, लेकिन 100% ये प्रॉब्लम फ्लैग्स से नहीं है, मदरबोर्ड से है। इसी तरह के फोल्ड फ्लिप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मैं